बच्चे के नंबर्स कम क्यों रहे? ठंड है आज? कल ज्यादा ठंड थी ना? आर वी ऑनलाइन? रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई क्या? ओके, वेरी गुड. ओके गुड. शुड वी स्टार्ट? स्टार्ट करें? पक्का? ओके. गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स. सो यस्टरडे वी स्टार्टेड परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन. व्हाई वी आर नॉट हैविंग गुड मार्कर्स? मार्कर का स्टॉक नहीं है क्या हमारे पास नया मार्कर्स का? उन्हें बोलिए कि ब्रांड न्यू मार्कर्स दे, पुराने मार्कर्स सब कम इसमें चल रहे हैं. Now, when we talk about permutation combination, yesterday what we all did, first of all we understood what does permutation means. So permutation was nothing but shuffling where order is important, like various number of arrangements, right? So permutation was shuffling and combination was selection in a team where order was not important. So what differentiates selection and permutation is the order, right? But when we begin, we started a very basic principle of counting, and that was principle of sum and principle of product, right? In principle of sum, what we noticed that whenever we are given scenarios in form of cases, or there is a word which connects them with or, then we understand, okay, whenever we hear cases or we hear or word, we are going to add things up. Like we took the example of long sleeve shirts and short sleeve shirts. So either I am going to wear short sleeve or long sleeve, right? And then we went to the second thing. What was the second thing? Principle of product. In the principle of product, we realized that when we hear the things are happening in stages, stage one, stage two, stage three, and the work is complete, right? So in this scenario, the word we hear is AND. So when we hear the word AND, A-N-D, and things we see are happening in stages, what we do? We do the product. The way we did that, number of ways I can dress up is number of pants I have, number of shirts I have, number of shoes I have, right? And then accordingly I can multiply them, right? Understanding these two principles, we went little more further. Then we introduced the concept of factorials, right? We understood what exactly factorial means. What does 5 factorial means? What was 10 factorial means? So basically, n factorial was nothing but the product of first n natural numbers. So which means 2 factorial is nothing but 1 into 2. 1 factorial was nothing but 1. But we understood that 0 factorial is going to be 1 using the concept of multiplicative identity, right? Simple concept, like if we are not taking any natural numbers, then what number is multiplied so that we don't see any change? The number turns out to be 1, right? Okay. After understanding the factorial, we went further and we deduced the definition of NCR. What was NCR? There are N objects and we are going to select R objects. N distinct objects, R objects to be selected out of N distinct objects. Now, the answer turned out to be NCR and the mathematical form turned out to be N factorial upon R factorial n minus r factorial, right? Then understanding what NCR means, we went further and we understood that NCR is equal to NCn minus r, which means they are symmetrical, which means if I'm choosing 10 students out of, if I'm making a group of 10 students, then I'm making another group of 40 students. So I can say 50C10 is equal to 50C40. Then we understood this other two things. That was NCR into R is equal to N into N minus 1 CR minus 1. What was that? It was, how did we remember it? Selection of a cricket team and a captain. So we thought, okay, let's select a cricket team. That is 50C11. And a captain, and means multiplication. Captain, out of 11 only I'm going to choose the captain. So 50C11 into 11 turns out to be 50 into 49C10, right?
बिकॉज ईदर आई एम गोइंग टू फर्स्ट सेलेक्ट, या तो आई एम गोइंग टू डू टीम एंड कैप्टन और कैप्टन एंड टीम, बोथ आर सेम थिंग राइट. सो 50C11 इंटू 11 टर्न्स आउट टू बी 50 × 49C10. एंड देन वी अंडरस्टूड द नेक्स्ट गाय वॉज 49C10 प्लस 49C11 इज इक्वल टू 50C11. वी रिमेंबर इट एज ईदर जैक इज इन टीम और जैक इज नॉट इन टीम राइट. आफ्टर फ्रॉम हेयर we went to the concept of techniques right. We understood three techniques. One was selection technique, then there was shuffling technique, and the third one was pigeonhole right. Pigeonhole technique right. In selection technique we created three bags: distinct, like, mix. We know how to select NCR. Well, one. And this cases. Things are to be made in cases. In shuffling technique, what we did? Same three bags. Distinct, like, mixed. It was n factorial. One. And this was n factorial upon p factorial, q factorial, r factorial, considering there are p number of same object, q number of same object, and r number of same object, right? And then when we did pigeonhole, we understood this is applicable when we have something like a relation of one many or many one, right? So there is one guy is singular or unshareable, the other guy is shareable. Examples were letterbox and letters, guest and hotels, hai na, pigeon and holes, right? So the answer would have been shareable to the power. We did one question also about the boy and the chocolate. It turns out to be that chocolate is unshareable and the boy was shareable, right? So the answer turned out to be number of boys to the power number of chocolates, right? Okay, till here we were done, right? Iske alawa to kuch nahi kiya tha. और इसमें कुछ क्वेश्चंस किए थे हमने राइट. सारे क्वेश्चंस देख लिए थे, सब समझ में आ गया था, कोई डाउट नहीं था. यहाँ पे आप लोग थोड़ा अटक रहे थे, क्लियर हो गया घर पे जाके, है ना? घर पे गए होगे तो ज़्यादा अच्छे से क्लियर हुआ होगा क्योंकि आपने वक्त बिताया इसके साथ, आई एम श्योर बिताया होगा. Now the fourth thing is we are going to the, we have already cleared three techniques right. So now we are going to the fourth technique, and that is circular permutation. Okay, now what is circular permutation? Abhi tak hum jitne bhi permutation kar rahe the, we were doing it in a row, hai na? So there was no symmetry. We could actually see things are either on left or right. We could have, but when things are kept in a circle, as you girls are sitting, when you girls would be sitting straight, I could say 1, 2, 3, 4, 5, 6, or 1, 2, 3, 4, 5, 6, right? But when you girls are sitting in a circle, it's very difficult for me to, from where should I start? I could start from anywhere. Why? Because it is too symmetrical. And symmetry means I won't be able to do it as easily was I when I was able to do. So what should be my target? Which is the biggest hindrance I am finding in circle? It's symmetry. It's, and how should I break the symmetry? So my focus in questions related to circular permutation is break the symmetry. We must focus in breaking the symmetry. Then how should we break the symmetry? If I pick, मैंने किसी पे भी उंगली डाल के मार्क कर दूं, मैंने इसके पे क्रॉस मार्क कर दिया, so she becomes my reference point.
द मोमेंट शी बिकम्स माई रेफरेंस पॉइंट सिमेट्री इज ब्रोकन. सिमेट्री इज, मैंने बोला थ्री पर्सन्स, थ्री एंटी क्लॉक, थ्री पर्सन, थर्ड पर्सन एंटी क्लॉक फ्रॉम द क्रॉस साइड. अंडरस्टूड? सो द बेसिक आइडिया इज ब्रेक द सिमेट्री. अच्छा, सिमेट्री सिर्फ इसी पे ब्रेक कर सकते हैं क्या? आप पे भी कर सकते हैं, आप पे भी कर सकते हैं, किसी भी कर सकते हैं. तो सिमेट्री ब्रेक करने के लिए कोई चूज करने की जरूरत नहीं है. आंख बंद करके मैं ऐसे भी फेंकूंगा किसी पे, सिमेट्री ब्रेक हो जाएगी, राइट? तो सिमेट्री ब्रेक करने के लिए मुझे कुछ नहीं चूज करना है, क्लियर? इसमें भी तीन बैग्स बनाते हैं. सर्कुलर परम्यूटेशन में आपको सिर्फ फोकस किस में रखना है? ब्रेक द सिमेट्री. एंड द मोमेंट द सिमेट्री इज ब्रोकन, ये क्या बन गया? रो बन गया. सो अगेन वील टेक ए बी सी डी ई एफ जी, ए ए ए ए ए ए ए ए, राइट? एंड मिक्स बैग इज समथिंग लाइक ए ए बी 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 सी सी डी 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 ई ई Now here, किसको मैं चूज करूं सिमेट्री ब्रेक करने के लिए? किसी को भी चूज कर सकता हूं? किसी को भी चूज करने का कोई नंबर ऑफ वेज है क्या? नहीं, कोई वे नहीं है. मैंने इसको चूज कर लिया. ए को मुझे मूव कराना चाहिए अब क्या? नहीं, ये तो फिक्स हो गया. ठीक, कितने बचे? अब मैं छह को शफल कर सकता हूं ए के रिस्पेक्ट में. So, pick anyone, break the symmetry and shuffle it. Pick anyone, break the symmetry. अब ये मत बोलोगे सर, छह को पिक करने के लिए तो मेरे मतलब इसको सेवन ऑप्शंस है. So again you will get into that loop, seven factorial. फिर रो और सर्कल में कोई फर्क ही नहीं रहा. समझ में आ रहा है? So you will just ऐसे चौक फेंका, जिस पे लग गया वो है रेफरेंस. अब उसको मैं नहीं मूव करने दूंगा क्योंकि फर्क नहीं पड़ता है ना उसका अरेंजमेंट सर्कल में. मैं उसको ये अगर यहाँ बैठी है यहाँ बैठी है क्या फर्क पड़ता है? ऑल पॉइंट्स आर क्लियर? नो, सर्कल में एवरी अगर सर्कल है ये ए यहाँ बैठा है तो क्या फर्क पड़ता है? यहाँ पे भी बैठा है तो क्या फर्क पड़ता है? मुझे बस ए को पिन करना है. ए को पिन करके चिपका देना है कुर्सी पे, चाहे यहाँ चिपकाऊं यहाँ चिपकाऊं, डजंट मैटर, क्योंकि सर्कल का तो कुछ एंड है ही नहीं ना. समझ में आ रहा है? कोई है ही नहीं कुछ सर्कल का. अब कौन से पार्ट को कहिएगा कि यहाँ से स्टार्ट हो रही है कहानी? बताओ कहाँ से स्टार्ट करोगे? यहाँ से करोगे, यहाँ से करोगे, यहाँ से करोगे. यू हैव इनफिनाइट पॉइंट्स टू स्टार्ट, राइट? तो सर्कल में कोई भी चीज कहीं से भी शुरू हो सकती है. तो आप बस आपको क्या करना है, किसी भी एक बंदे को उठा के फेविकॉल से चिपका देना है. तो आप और जैसे उसको चिपका देंगे आपकी सिमेट्री टूट गई, वो रेफरेंस पॉइंट बन गया, राइट? तो ये रेफरेंस पॉइंट बन गया ए, या आप डी चूज करते तो डी रेफरेंस पॉइंट बन जाता. तो उसको चिपका के बदने कितने बने? अब तुम सबको मूव करा सकते हो क्योंकि वो रेफरेंस पॉइंट बन गया है. जब तक किसी को चिपकाया नहीं तब तक कोई रेफरेंस पॉइंट नहीं है, तो सब बराबर है सबके लिए. तो द आंसर वुड बी इन सर्कुलर परम्यूटेशन एन माइनस वन फैक्टोरियल. अगर एन डिस्टिंक्ट ऑब्जेक्ट्स है और उसको सर्कुलरली परम्यूटेट करना है, दे आर सिटिंग इन अ सर्कुलर अरेंजमेंट, देन आंसर वुड इज गोइंग टू बी एन माइनस वन फैक्टोरियल, राइट? इसमें नो प्राइज फॉर गेसिंग, वन, राइट? हेयर हेयर देखो, इसमें आप किसी को भी रैंडमली नहीं चूज कर सकते सिमेट्री ब्रेक करने के लिए. यू हैव टू एज, यू हैव टू थ्री बीज, यू हैव टू सीज, यू हैव थ्री डीज, यू हैव सिंगल ई डबल एफ. सो हु इज द ओनली पर्सन हु कैन ब्रेक द सिमेट्री? ई. E is the only person who actually can break the symmetry. Otherwise, two E's won't be able to break the symmetry. Three F's won't be able to break the symmetry because एक F को चिपकाओगे, दो F तो अभी भी घूम रहा है. समझ रहे हो? So, the only person who can help you break the symmetry is E. ठीक? आपने E को चिपका दिया. अब कहानी क्या बन गई? दो तीन पांच, दो सात तीन दस, दो बारह, 12 फैक्टोरियल अपॉन 2 फैक्टोरियल,
फैक्टोरियल टू फैक्टोरियल थ्री फैक्टोरियल टू फैक्टोरियल राइट। देखो अगर दो सिंगल बंदे होते तो भी प्रॉब्लम आ जाता। हाँ एक होता है नहीं तो क्या कहते हैं तुमको फिर, मतलब ये सब क्वेश्चंस अभी तक आईआईटी जेईई में आया नहीं है, और अगर आ गया हम लोग पास्कल नंबर सीखेंगे तो उसमें तुम करना सीखेंगे राइट। बट दैट वुड बी वेरी एडवांस, दैट वुड बी वेरी एडवांस्ड। ओके मतलब मेंस में तो नहीं आएगा। अच्छा वन थिंग आई शुड टेल यू अबाउट परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन, आई एम टॉकिंग अबाउट नॉट अबाउट मेंस बट आई एम टॉकिंग अबाउट एडवांस। When you see permutation combination question, don't do it. Cross it. Do it in the end. If you get time. Permutation combination question मत करो, क्योंकि permutation combination question वैसे होते नहीं जैसे दिख रहे होते, अजीबो गरीब होते हैं, and they are, or it's not about a mathematical answer, but it's about the intention of the question maker. The question maker वो language पे play कर रहा होता है permutation combination में, right? मेंस में आई वोंट से कि परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन, क्योंकि मेंस में क्वेश्चन स्ट्रेट आएंगे डायरेक्ट आएंगे, और ऐसा नहीं कि एडवांस के क्वेश्चन तुम कर नहीं सकते परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन। एक बार रीड कर लो, बहुत ही आसान है तो कर ही दो, लेकिन अगर थोड़ा सा भी कंफ्यूज कर रहा है उसको मार्क कर दो, एंड में करना अगर टाइम मिला तो, जो कि टाइम मिलता नहीं है। ठीक है, सो परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन इज कंसिडर, दैट इज व्हाई आई टोल्ड यू कॉम्बिनेटोरियल मैथमेटिक्स आई कैन मेक एज इजी एज you could enjoy, but this thing is difficult. Okay. अभी तक enjoy कर रहे हो तुम, chapter पूरा enjoy कर लोगे और questions भी solve करना start करोगे, नए questions भी solve करने। लेकिन कुछ कुछ questions पे तुम देखोगे कि एक होता है ना कि जैसे circle पढ़ लिया तो एक आता है confidence कि अब हो जा रहा है questions, इसमें नहीं आएगा until unless बहुत ज़्यादा ही you have realized. Okay. सो इसमें डिफरेंट केसेस बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाते हैं, सो वी विल डिस्कस इन पास्कल नंबर इफ टाइम अलाउज। ओके चलो एक आईआईटी जेईई क्वेश्चन दे रहा हूं मैं, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स वर नॉट एबल टू सॉल्व दिस क्वेश्चन, even those who became IITM, but this question is very easy if you see. Actually, in the morning, I was talking about with someone. I was talking about this invention thing. So, okay, 13 guests were invited to a dinner party in a hall. कितने लोगों को बुलाया गया? 13 लोगों को, which had two round tables. So, ऐसा ही एक हॉल था जिसमें दो राउंड टेबल रखे हुए थे। सच दैट इन वन सेवन गेस्ट विल बी सिटिंग एंड रिमेनिंग सिक्स ऑन द other. Find number of ways the sitting arrangement can be done. So you have two round tables, right? And 13 guests. So 7-6. So what should you do first? Huh? How should you do that? 13 guests, right? Two round tables. So imagine it. Imagine this is a hall.
13 guests came. All 13 guests are standing here. You have two round tables. Now what to do? पहले किसको किस पे बैठाना है ये तो बताओ। तेरा लोग खड़े, सबसे पहले तो मुझे टेबल चूज करना होगा कि किस में साथ बैठाऊं। बोथ आर सेम राउंड टेबल्स, राइट? और टेबल सिमेट्रिकल है क्या मेरे लिए? और आई एम एबल टू डिफरेंशिएट बिकॉज आई एम इन अ हॉल, एम आई एबल टू डिफरेंशिएट दीज टू टेबल्स? आई एम नॉट एबल टू डिफरेंशिएट, एक लेफ्ट में एक राइट में, इट्स सिटिंग ऑन अ रो, नो? आई कुड डिफरेंशिएट टू टेबल्स। देखो यहीं पे गलती करते हैं लोग, छोटी छोटी गलती किए थे इसमें, ऑप्शंस भी बड़े खतरनाक खतरनाक थे। एक जगह इसको हटा दिया था, एक 2C1 हटा दिया था, एक जगह एक और भी दिखाऊंगा, गलती करने के तरीके भी दिखाऊंगा। सो पहले राइट आंसर, राइट करेक्ट आंसर क्या है, तो तब तुम गलतियों को भी अप्रिशिएट कर पाओगी। सबसे पहले मैं टेबल को चूज करूंगा, ऐसा तो नहीं कि इस पे सात बैठाना है उस पे छह बैठाना है, यहाँ पे भी साथ बैठ सकते हैं, यहाँ पे भी छह बैठ सकते हैं, राइट? तो सबसे पहले मैं टेबल चूज कर लूंगा। टेबल मैं कैसे चूज करूंगा, कितने चॉइस है मेरे पास? मुझे साथ बैठाने के लिए एक टेबल चूज करना होगा, तो मैंने 2C1 से टेबल चूज कर लिया, ठीक है। अब 13 लोग बैठे हैं, कौन से सात भाग्यशाली को मैं बैठाऊ? 13C7। ओके, ये सात लोगों को मैंने यहां बैठा है, अब मैं इनको कैसे शफल कर सकता हूं? 7 factorial or 6 factorial? नहीं, 7 लोग है ना, सात लोग यहाँ पे आ गए। I have selected the all the 7 students and I am making them sit here. 6 factorial, right? ये मत बोलना कि वो उसका symmetry तोड़ रहा है, वो अभी भी उसका symmetry नहीं तोड़ रहा है, right? So I can say 6 factorial. अच्छा, ये जो बाकी 6 बन जाए इनको तो choose करने की जरूरत नहीं, तो already chosen है। इनको मैंने यहाँ बैठाया, तो इनको बैठाने के लिए क्या है, 6 factorial या 5 factorial? इसमें तो 6 बैठे हैं, 6 को बैठाना है मुझे, तो कितने फैक्टोरियल से बैठाऊंगा? 6 फैक्टोरियल से बैठाऊंगा या 5 फैक्टोरियल से बैठाऊंगा? देखो आप गलती क्या क्या करते हैं, मतलब ऑप्शन ए में 2C1 गैप कर दिया था, ठीक। ऑब्वियसली बहुत सारे लोग ये गलती करेंगे कि अरे राउंड टेबल है, थोड़ी डिफरेंशिएट कर पा रहे होंगे राउंड टेबल। राउंड टेबल आर दो इंडिविजुअल एंटिटीज व्हिच मस्ट बी केप्ट इन लिनियरिटी, और एनी इवन कह के तो कैसे भी अरेंजमेंट हो, आई कैन एक्चुअली डिफरेंशिएट टू राउंड टेबल्स, राइट? जब एक टेबल पे सारे सेम चेयर्स लगा दो तो डिफरेंशिएट करना मुश्किल होता है, बट ऐसे तो आई कैन डिफरेंशिएट टू राउंड टेबल्स, राइट? सो 2C1 ये गैप कर दिया था। ओके, बहुत सारे लोगों ने ये 13C7 रखा ही हुई, सबसे कॉमन है, ये तो चूज करेंगे करेंगे। इसको 7 factorial लिख दिया, क्या सोच के लिखा कि राउंड टेबल तो सिमेट्रिकल नहीं है, मतलब अब पता चल चुका है सिमेट्री सिमेट्री, लेकिन सिमेट्री तो इंडिविजुअली है ही अभी भी, तो फिर उसको गलती यहाँ पे लोगों ने किया, और एक गलती लास्ट में किया कि अच्छा इसमें बैठाने के बाद पक्का उसकी सिमेट्री टूट गई है, क्योंकि इसको मैं देख सकता हूँ इसके सर के सामने। ये सब फालतू पैरेललिज्म चलेगा दिमाग में, राइट? तो दिस इज द आंसर। सो दिस क्वेश्चन वॉज नॉट दैट डिफिकल्ट इफ यू थॉट इन अ राइट वे, लेकिन अब देखो परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन में क्या क्या चीजें, मतलब गलती करने की कितनी स्कोप होती है, दैट इज व्हाई आई एम आस्किंग यू कि इट्स नॉट वेरी इजी। सो आंसर जानने के बाद इंट्रोस्पेक्ट करना आसान होता है, सोचना आसान होता है, लेकिन आंसर जानने से पहले बड़ा मुश्किल होता है सोचना। ओके, आंसर तो ज्यादा होता ही नहीं इसका, क्वेश्चन ही बड़ा होता है ना? ओके, शट अप इट ऑफ। नाउ कमिंग टू द नेक्स्ट टेक्निक,
अभी तक क्या हो रहा था, नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट हम सेलेक्ट कर रहे थे तो इट वाज स्पेसिफाइड कितना उठाओ, 10 लोग हैं दो चाहिए, 10 सीट राइट। अब कहानी है कि नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स टू बी सिलेक्टेड इज नॉट स्पेसिफाइड, समथिंग लाइक यू ओपन योर फ्रिज एंड देन यू सी लॉट मेनी चॉकलेट्स एंड यू कुड टेक एनी नंबर राइट, और समटाइम्स यू विल नॉट इवन टेक एनी नंबर, मन नहीं कर रहा है ना। तो फिर से तीन बैग बनाते हैं, ओके फर्स्ट कहां से बताओ, नंबर ऑफ वेज टू सिलेक्ट चॉकलेट्स व्हेन नंबर ऑफ ऑब्जेक्ट्स टू बी सिलेक्टेड इज नॉट स्पेसिफाइड, सो 5 चॉकलेट्स आर देयर, सो व्हाट ऑल पॉसिबिलिटीज यू हैव, यू विल ईदर ईट नो चॉकलेट और 1 चॉकलेट और 2 चॉकलेट और 3 चॉकलेट और 4 चॉकलेट और 5 चॉकलेट, सो यू हैव 6 केसेस एंड हर एक केसेस के नंबर ऑफ वेज क्या होंगे। If you are choosing no chocolate, if you are choosing 1 chocolate, that is equivalent to, क्यों? अभी हम लोग थोड़ी देर में पढ़ेंगे, but अभी for a timing ऐसे लिख लो, NC naught plus NC1 plus NC2 plus NCN is equal to 2 to the power, ठीक है, ये तो हो गया principle of sum से left side, अगर गौर से देखो तो तुम principle of product से right side निकाल सकती हो, देखो, तुम A को देखोगी, A को उठाओगी, chocolate A, what options you have, खाऊं या ना खाऊं, खाया ना खाया बाद में बात है, सेकेंड चॉकलेट खाऊं या ना खाऊं, या तो मुंह में रखूंगा या वापस फ्रिज में, तीसरा चॉकलेट खाऊं या ना खाऊं, चौथा चॉकलेट खाऊं या ना खाऊं, पांचवा चॉकलेट खाऊं या ना खाऊं, सो इन ऑल द 5 चॉकलेट्स हाउ मेनी ऑप्शंस हैड, 2, एंड सारी कहानी स्टेजेस में हो रही है, ए एंड बी एंड सी एंड डी एंड ई, 2 × 2 × 2 × 2, वैसे आप लोगों ने स्कूल में बायनोमियल तो पढ़ा ही होगा इतना। So, when number of objects not to be specified, all the objects, तो फिर क्या होता answer? 2 to the power n. 2 to the power n. ठीक? Second. You have 5 chocolates, all are same. So basically, let's say if you have 5 silk chocolates, तो क्या-क्या possibilities है? नहीं, एक भी ना खाऊं, एक खाऊं, दो खाऊं, तीन खाऊं, चार खाऊं, पांच खाऊं, इतना ही option है, 6 ही options है, right? क्योंकि उसको select करने का तो come in, ये Hitler वाला है क्या? May I come in? ऐसे ऐसे होता है क्या? May I come in? ये कहाँ से? ये कौन सा rule है? बैठो, आ जाओ। नाजी वाला जो है हेल हिटलर, ओके तो कितने क्या होगा आंसर? 6 है ना, व्हेन आई एम नॉट, ठीक, या तो एक भी नहीं खाऊंगा या एक खाऊंगा या दो खाऊंगा या तीन खाऊंगा या चार खाऊंगा या पांच खाऊंगा, तो अगर n सेम चॉकलेट से तो कितने ऑप्शंस होंगे? n प्लस 1, इसका बताओ। सो बेसिकली आपने, तुमने खोला, तुम्हें 4 वैरायटी ऑफ चॉकलेट्स दिखाई दी और कुछ में कुछ नंबर्स थे राइट, तो जब वैरायटी एक में कितने चॉइसेस हैं तुम्हारे पास? 2 या 3, यू हैव 3 चॉइसेस राइट, वैरायटी बी में कितनी चॉइसेस हैं? 2, वैरायटी सी में, वैरायटी डी में, सो ऑल आर इन स्टेजेस,
ना 72 ऑप्शंस है तुम्हारे पास इस चॉकलेट खाने के, एंड वन ऑफ द वे इज यू आर ईटिंग नो चॉकलेट ऑल्सो. सो अगर ये कंडीशन में डाल दूं कि फाइंड द नंबर ऑफ वेज, इन दिस केस फाइंड द नंबर ऑफ वेज इन विच यू ईट एटलीस्ट वन चॉकलेट, तो आंसर क्या होगा? 72 माइनस 1, क्योंकि देर इज वन ऑप्शन ओनली. वेन यू आर ईटिंग नथिंग यू आर स्टेइंग हंग्री. वेन यू आर चूजिंग एटलीस्ट वन चॉकलेट, 2 to the power 5 minus 1, वी आर चूजिंग एटलीस्ट वन चॉकलेट, 1. समझ में आ रहा है? जो अभी आंसर लिखा है इसमें नो चॉकलेट हैज ऑल्सो बी टेकन एज वन चॉइस. ओके, ठीक. सो लेट्स डू क्वेश्चन नाउ. समझ में आ गई है? इसका हो जाएगा 2 to the power n, इसका हो जाएगा n प्लस 1, और ये आपको स्टेजेस में लॉ ऑफ मल्टीप्लिकेशन से आ जाता है. ओके, लेट्स डू, लिखो क्वेश्चन. A child has 5 sandwiches and 5 chocolates in his lunch box. Sandwiches are distinct. मतलब 5 different variety के sandwich है. कौन कौन से? तो भैया कोई होगा आलू वाला, कोई होगा फ्रूट वाला, कोई होगा चिकन वाला, अगर चिकन खाता होगा तो. तो अ चाइल्ड हैज 5 sandwiches and 5 chocolates, राइट? एंड सैंडविचेस आर एंड चॉकलेट्स आर आइडेंटिकल. मतलब चॉकलेट एक ही कंपनी का लाया है, सिल्क का, ठीक है? अब उसका लंच बॉक्स मैंने उठा लिया, ठीक. तो बताओ मैं क्या क्या कर सकता हूँ उस लंच बॉक्स के साथ. In how many ways I can eat his lunchbox? कितने चॉकलेट थे? 5 चॉकलेट ना. चॉकलेट सब सेम है, राइट? और सैंडविचेस डिस्टिंक्ट है. सी वन क्यों गया? हाँ, थिंक ऑफ रूल ऑफ मल्टीप्लीकेशन.
यस, इतना टाइम क्यों लगा? आई विल पिक हिज लंच बॉक्स, आई विल सी फाइव सैंडविचेस ऑफ डिस्टिंक्ट सैंडविचेस, राइट? दे ऑल आर ऑफ डिफरेंट फ्लेवर्स. सो ईदर आई विल चूज नो सैंडविच, और आई विल चूज वन और टू और थ्री और फोर और फाइव. दैट विल मेक इट 2 to the power 5. सो व्हेन पहला कैबिनेट में सैंडविच रखा हुआ है एंड आई हैव 2 to the power 5 ऑप्शंस टू ईट सैंडविच. नाउ सैंडविच और चॉकलेट है या एंड चॉकलेट है? तो 2C1 क्यों कर रही थी? सैंडविच और चॉकलेट साथ नहीं खा सकते क्या? खा सकते ना, तो पूरा बॉक्स खा सकते खाने का. तो मतलब इतना लंच बॉक्स किसका होता है ऐसा? ओके, नाउ फाइव चॉकलेट्स, हाउ मेनी ऑप्शंस आई हैव? सिक्स. एंड दे आर इन केसेस और स्टेजेस? केस स्टेजेस. नो, ऐसा तो नहीं ना कि चॉकलेट खाओ या सैंडविच खाओ. अरे लंच बॉक्स मेरे हाथ में आ गया, मैं कुछ भी कर सकता हूँ उस लंच बॉक्स से. और दया आ गया तो वापस रख दिया, ये बहुत भूखा आदमी लग रहा है. ठीक है, सो तो अगर मान लो कि वो केस हटा दे कि नहीं मैं कुछ ना कुछ तो खाऊंगा ही, तो क्या होगा आंसर? -1. ठीक है, ओके. कुछ ना कुछ खाऊंगा मैं. हैं तुम लोग वो मूवी देखी हो अंदाज अपना अपना? नहीं. उसमें एक कैरेक्टर था क्राइम मास्टर गोगो, वो बहुत ही खानदानी चोर था. तो वो बोलता था कुछ ना कुछ तो चोरी करके जाऊंगा. ओके, लिखो. कंसिडर अ फ्रूट बास्केट, कंसिडर अ फ्रूट बास्केट. तुम लोगों ने वो मूवी सीरियसली नहीं देखी है? हम लोगों ने 50-60 बार देखी होगी, है ना? वो इतनी अच्छी मूवी है कि हम लोग देखते हैं और हमेशा देखते हैं. ओके, कभी जाके देखना, इट्स अ वेरी गुड मूवी. लिखो, कंसीडर अ फ्रूट बास्केट. तुम लोग मूवी नहीं देखती हो, पढ़ाई नहीं करती हो, करती क्या हो फिर? हैं? कंसीडर अ फ्रूट बास्केट कंटेनिंग 10 डिस्टिंक्ट मैंगोज. टेन डिस्टिंक्ट एप्पल्स, 10 आइडेंटिकल बनानास एंड 10 आइडेंटिकल ग्रेप्स. तो आपके पास फ्रूट बास्केट में क्या क्या है? 10 वैरायटी के मैंगो हैं, है ना? 10 पीस हैं, बट ऑल आर डिफरेंट. मतलब यू कैन डिफरेंशिएट, कोई वो डिफरेंट डिफरेंट होता है ना, आम खास और क्या क्या जो होता है. ठीक, 10 डिस्टिंक्ट एप्पल्स ऑल्सो. ठीक है, 10 डिस्टिंक्ट मैंगोज, 10 डिस्टिंक्ट एप्पल्स. बनानाज आर आइडेंटिकल, 10 एकदम एग्जैक्टली सेम. ये नहीं कि सर उसका शेप थोड़ा डिफरेंट है, उसमें कुछ दाग लगा हुआ, नहीं, सब एकदम एग्जैक्टली सेम. 10 आइडेंटिकल बनानाज एंड 10 आइडेंटिकल ग्रेप्स. ये भी मैंने कि सर ये थोड़ा सा एलिप्स जैसा है, ये थोड़ा सा ओवल जैसा, नहीं, वो भी 10 एकदम सेम है, राइट? ठीक, सिनारियो सबको समझ में आ गया. बास्केट, सबके आंखों के सामने बास्केट आ गया फ्रूट का. ओके, नाउ दिस क्वेश्चन हैज दैट हैज 1 2 3 4 5 6 7 8 9 नाइन पार्ट्स. दिस क्वेश्चन हैज 9 पार्ट. तो इस क्वेश्चन को बहुत ही फोकस तरीके से करना, क्योंकि ये जो 9 पार्ट अगर तुम कर ली तो इसका मतलब है कि तुम अब तक जितनी भी चीजें सिखाई गई है सीख चुकी हो. और इसको अगर नहीं कर पा रही हो तो मतलब, और अगर इस क्वेश्चन को कमांड आ गया तो मतलब आ गया सब. ठीक है, ओके. फर्स्ट क्वेश्चन है पार्ट ए, नंबर ऑफ वेज टू पिक एनी नंबर ऑफ फ्रूट फ्रॉम द बास्केट. नंबर ऑफ वेज टू पिक एनी नंबर ऑफ फ्रूट फ्रॉम द बास्केट. पिक एनी नंबर ऑफ फ्रूट
फ्रॉम द बास्केट. At least one fruit from the basket. Number of ways to pick at least one fruit of each kind from the basket. Tick. Number of ways to pick exactly one fruit. Number of ways to pick exactly two fruits. F part, number of ways to pick one type of flavor irrespective of number of fruits. To pick exactly one type, मतलब एक ही खाना है, या तो apple खाना है, या तो सब mango खाना है, या तो grape खाना है, या तो banana खाना है, right? लेकिन कितना भी खा सकते हो, obviously 10 से ज़्यादा तो नहीं खा सकते हो. G, number of ways to pick odd number of fruit. Odd number of fruit of each type. So you just have to eat 1, 3, 5, 7, 9 of each. Do part abhi hai, I'll write first ye karo. I'll repeat it. You have a basket in which you have 10 distinct mango, 10 distinct apple, 10 identical banana, 10 identical grapes. Right? This is your basket. First part, pick number of ways to pick any number of fruit from the basket. मतलब घर पे रखा हुआ है, अब तुम क्या क्या कर सकती हो उस बास्केट के साथ, राइट? सेकंड, पिक एट लीस्ट वन फ्रूट फ्रॉम द बास्केट. तो मम्मी ने कहा है कि एटलीस्ट कुछ तो खा ही लेना, राइट? थर्ड, पिक एनी नंबर ऑफ फ्रूट ऑफ ईच काइंड. Pick at least one fruit of each kind. है ना? To pick at least one fruit of each kind. मतलब आपको हर वैरायटी से एक खाना ही खाना है. मतलब ग्रेप्स भी खाना है, एप्पल भी खाना है, बनाना भी खाना है और मैंगो भी खाना है. मतलब ऐसा नहीं कि आपने मैंगो टेस्ट नहीं किया. You have to test everything. But you can actually eat all. मतलब zero का option नहीं है इसमें. और चारों खाने, right? D part, pick exactly one fruit. अब ये है कि strictly कहा गया है कि सबको एक ही फल खाना. It could be one grapes, it could be one banana, one mango or one apple. लेकिन एक ही. Okay. To pick exactly two fruits. Now आपको दो ही खाना है. It could be mango apple. It can be two mangoes. It could be two grapes, right? It could be mango grapes. So you won't. You have to eat only two fruits. F part. You have to pick exactly one type of flavor. मतलब आप चारों नहीं खा सकते हो. सिर्फ एक ही खाओगे. या तो mango खाओगे, या तो apple खाओगे, या तो banana खाओगे, या तो grapes खाओगे. Number doesn't matter. लेकिन सिर्फ एक ही flavor खाना है. ठीक? मुंह में सिर्फ एक ही flavor जाएगा. G. You have to pick odd number of fruit of each type. मतलब बनाना है तो आप खाएंगे तो सिर्फ odd number खाएंगे. Zero is not odd number. Either you are going to have one banana, three banana, five banana, seven banana, nine banana, or one mango, three mango, five mango, seven mango, nine mango. Same goes with apple, same goes with grapes. Right? ये करो,
फिर रेस्ट दो क्वेश्चन मैं दूंगा, या नोट कर ही लो। लास्ट टू पार्ट इज नंबर ऑफ वेज टू पिक, नंबर ऑफ वेज टू पिक एनी नंबर ऑफ फ्रूट, एनी नंबर ऑफ फ्रूट, बट नंबर ऑफ मैंगो शुड बी ट्वाइस ऑफ नंबर ऑफ ग्रेप्स। मतलब अगर आप एक ग्रेप खाओगे तो दो मैंगो खाना है, दो ग्रेप खाओगे तो चार मैंगो खाना है, जीरो ग्रेप खाओगे तो, जीरो ग्रेप खाओगे तो तुम जीरो मैंगो खाओगे, कि 0 × 2 = 0, ये दो बोल रही है। एक ग्रेप्स दो मैंगो, दो ग्रेप्स चार मैंगो, राइट, जीरो ग्रेप्स जीरो मैंगो। सो नंबर ऑफ वेस्ट मैंगो, नंबर ऑफ मैंगो शुड बी ट्वाइस ऑफ नंबर ऑफ ग्रेप्स एंड यू कैन पिक एनी नंबर ऑफ फ्रूट, राइट। एंड लास्ट पार्ट, नंबर ऑफ वेज टू पिक मैक्सिमम टू फ्रूट्स। मतलब मैक्सिमम टू फ्रूट्स मतलब या तो आप एक भी फ्रूट नहीं खाएंगी, या आप वन खाएंगी या टू खाएंगी। करो, इट विल टेक 5-10 मिनट्स टू सॉल्व, 5 मिनट्स टू सॉल्व और 10 मिनट्स, यू हैव 9 पार्ट्स, नो, थिंक क्लियरली। सोचने का ही टाइम है, आंसर लिखने का टाइम नहीं होता इसमें, है वो तो तुरंत लिखा जाता है अगर एक बार सोच लिया तो, उसमें कैलकुलेशन है ही नहीं।
पहले का क्या आंसर आया? टू का क्या आंसर लिखा तूने? अभी बताया था ना, टोटल माइनस वन, इतने सब में माइनस वन कर दिया। दिस केस इंक्लूड्स ऑल योर एक्सपेरिमेंट और ईटिंग एक्स इवन योर नॉट ईटिंग। सो नॉट ईटिंग कितना होता है? एक ही तरीका होता है ना, इवन यू आर लाइक टोटली हंग्री, सो दैट नीड्स टू बी सबट्रैक्टेड फ्रॉम हियर ना इन सेकंड पार्ट। करो करो, आई एम गिविंग यू मोर 5 मिनट्स, खत्म करो सो दैट आई कैन डिस्कस ऑन अ स्ट्रेच। हो गए कितने? हो गए तो 2 मिनट्स मोर।
ओके नाउ फोकस हियर. सो फर्स्ट पार्ट वाज नंबर ऑफ वेज टू पिक एनी नंबर ऑफ फ्रूट फ्रॉम द बास्केट. सो यू हैव दिस इज अ वेरी सिंपल डायरेक्ट क्वेश्चन राइट. सो यू हैव 10 डिस्टिंक मैंगोज, यू हैव 10 डिस्टिंक एप्पल्स, यू हैव 10 आइडेंटिकल बनानास एंड 10 आइडेंटिकल ग्रेप्स. हियर यू हैव टू टू द पावर 10 ऑप्शंस. 2 to the power 10, 11, 11. So the answer is 2 to the power 10 into 2 to the power 10 into 11 into 11. Now let's go to the second part. Second part says number of ways to pick at least one fruit from the basket. Matlab initially also in first scenario, we have taken all the fruits, one fruit, two fruit, every fruit. And there is only one way in which we won't be selecting any fruit. So that needs to be subtracted. So the final answer for B is going to be same answer as A minus 1. That is 2 to the power 10 into 2 to the power 10 into 11 into 11 minus 1. Okay. Part C. Number of ways to pick at least one fruit of each kind from the basket. Now, second or third mein kya difference hai? Second mein tha ki aapko ek fruit kam se kam khana hai. Aur third mein hai कि आपको एटलीस्ट एक मैंगो, एक एप्पल, एक बनाना और एक ग्रेप्स तो खाना ही खाना है. तो आपको इसका आंसर क्या होगा? अच्छा, मैंगो खाने का ऑप्शन कितना है? 2 to the power 10. और एटलीस्ट वन खाने का ऑप्शन कितना है? 2 to the power 10 minus 1. सेम गोज विथ एप्पल, 2 to the power 10 minus 1. With banana goes 10 and with grapes goes, and these all are in stages. So 2 to the power 10 minus 1 into 2 to the power 10 minus 1 into 10 into 10. Samajh mein aaya? C part samajh mein aaya? Hai na ki nahi samajh mein aaya? Aa gaya? Okay. D part. Number of ways to pick exactly one fruit. Number of ways to pick exactly one. So either you are going to choose either word aa gaya or word hai. Either you are going to choose apple or banana or mango or grapes. Aur ek hi fruit khana hai. Exactly one fruit na. So 10C1 plus 10C1 plus 1 plus 1. Right? That is 22. Samajh mein aaya? Okay. Now part E. Okay. Part E. Number of ways to pick exactly two fruits. अब exactly two fruits खाने का मतलब क्या है? Mango, mango. Apple, apple. Banana, banana. Grapes, grapes. Mango, apple. Mango, banana. Mango, grapes. Apple, banana. Apple, grapes. Banana, grapes. और कोई पेयर तो नहीं बनेगा? कोई और पॉसिबिलिटी है पेयर बनाने की? दो फ्रूट खाओगे तो ये 10 ऑप्शन है राइट. सब केसेस है. दो मैंगो चूज करने का क्या केस होगा? आंसर क्या होगा इसका? मैंगोज डिस्टिंक्ट है या आइडेंटिकल है? एप्पल डिस्टिंक है ना? एंड दीज ऑल नीड टू बी एडेड.
because these are cases. ठीक है, पांचों पार्ट हो गया. ओके, कमिंग टू द सिक्स्थ पार्ट. सिक्स पार्ट गोज विथ नंबर ऑफ वेज टू पिक एग्जैक्टली वन टाइप ऑफ फ्लेवर इररिस्पेक्टिव ऑफ नंबर ऑफ फ्रूट्स, है ना. यू जस्ट नीड टू चूज वन टाइप ऑफ फ्लेवर, ओनली वन टाइप ऑफ फ्लेवर इररिस्पेक्टिव ऑफ नंबर ऑफ फ्रूट्स. सो ईदर यू आर गोइंग टू ईट मैंगो और एप्पल और बनाना, लेकिन आपको एग्जैक्टली वन टाइप ऑफ फ्लेवर खाना ही खाना है. तो मतलब अगर आपने मैंगो चूज किया तो क्या आप जीरो मैंगो खा सकते हो? नहीं, राइट. सो द आंसर बताओ क्या होगा. चार केसेस हैं, इधर आई एम गोइंग टू ईट मैंगो और बनाना और एप्पल और ग्रेप्स, राइट. मैंगो खाने का कितना ऑप्शंस होगा मेरे पास? 2 पावर 10 माइनस 1, 2 पावर 10 माइनस 1 प्लस 2 पावर 10 माइनस 1 प्लस 10 प्लस 10, ठीक है. एफ तक सबको समझ में आ गया? पक्का? So F, I'm repeating again, to pick exactly one type of flavor, irrespective of number of foods. So either I'm going to have mango flavor or apple flavor or banana or grapes. When I'm choosing mango flavor, so how many options I have? 10C1 plus 10C2 plus 10C3 till 10C10, which makes it 2 to the power 10 minus 1. If I'm choosing, what comes? Apple. So 2 to the power 10 minus 1. If I am choosing banana, 10 options and 10 options, right? And these all are cases. So they would be added. G part, what is G part? Of each type. Number of ways to pick odd number of fruit of each type. So now this is little trick here. हमें नंबर नहीं बता रहा है, लेकिन हर एक टाइप में वी हैव टू टेक ऑड नंबर. सो मैंगो को खाने का मेरे पास क्या क्या चॉइस होगा? दीज आर द चॉइसेस फॉर मैंगोस इनटू, बिकॉज इट गोज ऑन स्टेज. Right? Into 5. Samjha? 1, 3, 5, 7, 9. So 5 choices for. So this is the answer in which. Right? Understood? Or not understood? Understood? Okay. So number of ways to pick. Number of ways to pick odd number of fruits of each type. Right? H part kya tha? Number of ways to pick any number of fruit, but number of mangoes should be twice of number of grapes. तो बताओ, क्या तुम छह grapes खा सकते हो? नहीं. छह grapes खाते ही mango कितना खाना होगा? 12. Which means आपके पास 12 mangoes तो है ही नहीं. Right. So let's draw the possibility. Grapes, mango, apple, banana. These are distinct, no?
ओके नाउ आई एम इसका एनी नंबर है राइट दिस इज एनी नंबर एंड दिस इज एनी नंबर आई एम ईटिंग जीरो ग्रेप्स देन I am eating one grape. Now I cannot eat more, right? And it is right. Any number means iska kya answer hoga? और इसका क्या होगा ठीक है सो नंबर ऑफ वेज टू चूज एप्पल और बनाना वुड बी सेम देयर वोंट बी एनी इफेक्ट इन इट नाउ चूजिंग जीरो ग्रेप्स दैट इज वन ऑप्शन वन इंटू टेन सी जीरो इंटू दिस हाउ टू चूज टू मैंगोज वन ये तो वन ही होगा क्योंकि ये डिस्ट्रिक्ट इस सब, इसका सबका वन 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 एंड दिस इज गोइंग टू बी टेन सी टू टेन सी फोर टेन सी सिक्स टेन सी एट टेन सी तो ये चारों में कौन सा कॉलम है जो चेंज हो रहा है तो मतलब ऐड करना इसको आसान है राइट सो यू विल टेक इन सबको ऐड करना होगा क्योंकि दीज आर द केसेस सो यू विल टेक 1 into 2 to the power 10 into 11 as common and beech mein kya daloge 10 c naught plus 10 c 10 we'll understand how to handle these guys when we'll be doing binomial right samajh mein aa gaya itna now last part was Number of ways to pick maximum two fruits. Maximum two fruits means zero fruit plus exactly one fruit plus exactly two fruits. Number of ways to pick zero fruit? One. Number of ways to pick exactly one we have already calculated. Number of ways to pick exactly two we have already calculated. Then those three answers need to be added. Understood or not understood? Coming to the new variety, new technique. Should I wrap it off? तो इस समझ में आया ना ये question काफी exhaustive था. इसमें आपके सारे concepts को shake किया था. वो लास्ट टाइम जो मैंने रेलवे प्लेटफॉर्म वाला भी कराया था वो भी काफी अच्छा कॉन्सेप्ट चलता हाँ एक भी मार्कर्स अच्छे नहीं हमारे पास ब्रांड न्यू मार्कर्स मंगा लीजिए हाँ पता नहीं पहले द मार्कर यूज्ड टू बी फाइन अब ये मतलब क्वालिटी भी ठीक नहीं लग रही मुझे Okay, now coming to the next technique, right? ओके पहला क्वेश्चन तो बहुत आसान है
पहला का क्या आंसर होगा? टेन डिस्टिंक्ट चॉकलेट, थ्री डिस्टिंक्ट बॉक्सेस, क्या होगा आंसर? 3 to the power 10, वेरी गुड। हर एक चॉकलेट के पास थ्री ऑप्शंस हैं टू गेट इन द बॉक्स, सो 3 to the power 10। तो इस ये तो नया वैरायटी है ही नहीं। तो नया वैरायटी क्या है? 10 identical chocolates in 3 distinct boxes। इसका क्या आंसर होगा? क्या क्या? 11 10 3। बाप रे, कैसे आया? ना मान लो ये तुम्हारे पास ये 10 चॉकलेट्स हैं, ठीक है, तुम बाहर गई थी घूमने और वहाँ से 10 एक तरीके के चॉकलेट्स उठाए कि फ्रेंड्स को मैं बांटूंगी। ना जब तुम पहुँची तो यू हैव टू सेंड फ्यू चॉकलेट्स टू रीटा, गीता और सीता, ठीक है। ऐसा भी हो सकता है कि आपकी दोस्ती तब तक खराब हो चुकी है तो आप एक भी ना भेजें किसी को, मतलब किसी एक को, लेकिन 10 चॉकलेट तो भेजना ही भेजना है, ठीक है। तो देर वुड भी सिनारियो जहाँ पे हो सकता है रीता के पास कोई चॉकलेट ना मिले, या हो सकता है पूरी चॉकलेट रीता को मिल जाए, है ना, वो आपके मूड पे है, ठीक। तो आप ये जो 10 चॉकलेट्स आपके टेबल पे रखा है आप कैसे डालोगे बॉक्स के अंदर? ऐसे करके तो हालत खराब हो जाएगी तुम्हारी। अगर तुम कॉमन सेंस देखो, अगर बच्चे को देखो तो बच्चा कैसे बटेगा? बच्चा ऐसे बोलेगा ये तुम्हारा ये तुम्हारा, ये रीता तुम उठा लो, बीच वाला गीता उठा लो, सीता तुम उधर उठा लो, ये करता है ना बच्चा, ऐसे ही बांटता है बच्चा। तो बेसिकली बच्चे ने दो फ्लैग डाल दी। बच्चे ने क्या किया? दो फ्लैग, दोनों आइडेंटिकल फ्लैग हैं, राइट। अब पॉसिबिलिटी क्या है? इसी को इधर उधर शफल करेंगे तो नंबर ऑफ फेस चेंज होता रहेगा, राइट। अगर मुझे सारे 10 चॉकलेट सीता को भेजने, ये दोनों बाउंड्री को मैं उठा के यहाँ रख दूंगा, राइट। अगर मुझे सारे चॉकलेट्स रीटा को भेजने, इसको उठा दूंगा। मुझे सारे चॉकलेट्स गीता को भेजने, तो इसको इधर रखूंगा और उसको उधर रखूंगा, और बीच में फिर सारे सिनारियोस, राइट, अंडरस्टूड। इसको कितने तरीके से शफल कर सकते हो? 10 identical chocolates हैं और 2 identical boundaries और फ्लैग्स हैं, तो टोटल ऑब्जेक्ट कितने हैं? 12। इट्स अ सिनेरियो ऑफ मिक्स बैग, क्या होगा आंसर? समझ में आया कि नहीं आया? नहीं समझ में आ गया? तुम्हारे पास 10 चॉकलेट्स थे और तुम्हें 3 जगह भेजने थे। 3 जगह भेजने का मतलब है यू आर गोइंग टू पुट 2 boundaries। दो बाउंड्री डालोगी तो 3 जगह डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा ना, जैसे हाथ एक यहां रखा और एक हाथ यहां रखा, डिस्ट्रीब्यूट हो गया। अगर आपको 4 जगह भेजना था तो आप क्या करते? 3 boundaries पे हाथ डालते, राइट।
जब आप दो, आपको जब तीन जगह भेजना है तो यू आर क्रिएटिंग टू बाउंड्रीज, जब आपको तीन जगह भेजना है तो यू आर क्रिएटिंग थ्री बाउंड्रीज, जब आपको पांच जगह भेजना है तो यू विल बी क्रिएटिंग फोर बाउंड्रीज, राइट? तो अब क्या हो रहा है कि इसी बाउंड्रीज को ही तो आप इंटरचेंज कर रही हैं ना, दैट इज डिसाइडिंग हाउ मच चॉकलेट्स वुड गो टू रीटा, हाउ मच चॉकलेट्स वुड गो टू सीटा एंड हाउ मच चॉकलेट्स वुड गो टू, राइट? सो इट्स ओनली द पोजिशन ऑफ बाउंड्री एंड चॉकलेट्स. तो बेसिकली वॉट वी आर डूइंग, वी आर शफलिंग दिस 10 चॉकलेट्स एंड टू फ्लैक्स. फ्लैक्स आर द बाउंड्रीज, राइट? सो बेसिकली स्टोरी क्या हो गई, 12 factorial upon 10 factorial into 2 factorial, right? This is how we shuffle in the case of mixed bag. We first initially consider, समझ में आया नहीं है? अब तुम देख रही हो कि क्या कहते हैं, तुम्हें जब तीन boxes में 10 identical chocolates भेजना था, तो तुमने answer कह दिया 12C2. अगर गौर से देखोगी तो answer था 10+3, 10 chocolate plus 3 boxes, -1C3-1, राइट? तो अगर आपके पास n आइडेंटिकल चॉकलेट्स हैं, कितने चॉकलेट्स, n आइडेंटिकल चॉकलेट्स हैं और r डिस्टिंक्ट बॉक्सेस हैं, n आइडेंटिकल चॉकलेट्स और r डिस्टिंक्ट बॉक्सेस, तो आंसर क्या होना चाहिए? ऑब्वियसली फिर n आइडेंटिकल चॉकलेट्स पुट करोगे, r डिस्टिंक्ट चॉकलेट्स को पुट करने के लिए कितना बाउंड्री डालना होगा, r-1, तो टोटल ऑब्जेक्ट कितने हो गए, n+r-1, तो पूरी शफलिंग होगी n+r-1, व्हिच वुड बी n+r-1 का फैक्टोरियल अपॉन r-1 फैक्टोरियल इनटू n फैक्टोरियल, सो द आंसर वुड बी n+r-1 cr-1, राइट? क्लियर और नॉट क्लियर? सो व्हेन यू हैव डिस्टिंक्ट चॉकलेट्स, डिस्टिंक्ट बॉक्सेस, यू नो इट्स अ स्टोरी ऑफ शेयरेबल, शेयरेबल अनशेयरेबल, राइट? सो द आंसर इज गोइंग टू बी शेयरेबल टू द पावर अनशेयरेबल. बट व्हेन इट इज अ क्वेश्चन दैट यू हैव 10 आइडेंटिकल चॉकलेट्स बट 3 डिस्टिंक्ट बॉक्सेस, सो हाउ, अगर 3 डिस्टिंक्ट बॉक्सेस में चॉकलेट फिट इन करनी है, you need 2 boundaries. 4 distinct boxes mein agar karni hai, to you need 3 boundaries, right? Boundaries is nothing but flag. Flags are similar, right? Boundaries to similar hoga. So usme aap kya kehte, accordingly you can play on the shuffle story, right? Understood? Okay. Aap se ek aur question pucha jata hai, which is related to the same concept. Dekho. Ye samajh mein aa gaya? ये बताओ, ये जो 10 चॉकलेट हम 3 डिस्टिंक्ट बॉक्सेस में डाल रहे थे, 10 आइडेंटिकल चॉकलेट्स, है ना, हाउ इज इट डिफरेंट फ्रॉम दिस क्वेश्चन? होल नंबर सॉल्यूशन मींस x1 x2 x3 की होल नंबर की वैल्यूज होनी चाहिए, मतलब वन ऑफ द सॉल्यूशन कुड बी 10+0+0, वन कुड बी 3+2+5, सो आई वांट माय आंसर्स इन होल नंबर, सो देयर वुड बी लॉट मेनी होल नंबर सॉल्यूशन. नाउ टेल मी हाउ टू फाइंड टोटल नंबर ऑफ होल नंबर सॉल्यूशन. इज इट द सेम क्वेश्चन द वे वी हैंडल द स्टोरी ऑफ चॉकलेट्स एंड द बॉक्सेस? इफ यू फोकस इट, this is Rita's chocolate, this is Geeta's chocolate, this is Sita's chocolate. So basically same. There was a case when Geeta was getting no chocolate. There was a case when Geeta was getting all the chocolates, right? सारे cases में आ गए थे. So this question is exactly same as 10 identical chocolate and 3. तो बताओ इसका आंसर क्या होगा? That is 10+3-1C2. तो whole number solution का question हो या identical chocolates and distinct boxes का question हो, the answer is going to be this only, n plus r minus 1 cr minus 1. Understood? पक्का?
या नहीं समझ में आया? आ गया? सो डिस्ट्रीब्यूटिंग, नटशेल लिख देता हूं, इस दोनों क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? ओके, सो यू हैव द होल नंबर सॉल्यूशन एंड यू हैव द नंबर ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एन आइडेंटिकल चॉकलेट्स विद आर डिस्टिंक्ट बॉक्सेस. सो द आंसर इज गोइंग टू बी एन प्लस आर माइनस वन सी आर माइनस वन, राइट? क्लियर है अभी? क्योंकि बड़ा लिखने से फिर द बोर्ड लाइक इट्स लाइक वेरी स्मॉल, आई वोंट बी एबल टू राइट एनीथिंग. चलो कुछ क्वेश्चंस करो. सर्दी से बोर्ड को क्या करना? डू वी हैव एक ऐसा, मतलब आई हैव माई आईपैड जिसमें मैं एक्चुअली लिख सकता हूँ और वो उसमें आ सकता है. मैम है क्या आज? ओके, क्योंकि फिर बोर्ड का सिस्टम ही खत्म हो जाएगा. आई विल बी राइटिंग ऑन माई पैड विच विल बी कमिंग ऑन द प्रोजेक्टर विच विल बी वेरी क्लियर. आपको भी क्लास खत्म होगा तो मैं दिखाऊंगा. दो पार्ट अभी और है, इसे कर लो. इसका आपको टोटल नंबर ऑफ होल नंबर सॉल्यूशन बताना है. टोटल नंबर ऑफ इसका मतलब समझ में आता है ना? व्हाट यू वांट टू फाइंड? इधर आइए आप. क्या नाम है इनका?
आपका बोर्ड और मार्कर सबका टेंशन खत्म हो जाएगा। आप बता दीजिए क्योंकि काफ़ी कम वक्त के लिए मैं आता हूँ ना, तो आप लोग रेगुलर मीटिंग में बैठते होंगे। पेंसिल है आप, मैंने ये सिलेक्ट कर लिया। इफ आई वांट टू राइट लाइटर आई कैन सिलेक्ट कलर्स आल्सो, आई कैन क्रिएट कलर्स। तो आपके मार्कर का भी कॉस्ट खत्म, समझ रहे हैं, बोर्ड लगाने का टेंशन नहीं। और मैं इस पे ही लिखता रहूँगा और ये वहाँ आता रहेगा, सब देखेंगे ना, क्योंकि ये तो प्रोजेक्ट इस कनेक्टेड हो जाएगा। मैं बच्चों को यहाँ से पढ़ा सकता हूँ चुपी, और बिल्कुल पेन की तरह चलता है। तो वही है ना, तो पीपल दे आर नॉट लुकिंग इनटू द टेक्स्ट, बोर्ड ये सब सारे। हाँ जी सर, बिल्कुल, मैंने ये जो क्वेश्चन है ना, बिल्कुल जूमिंग करके सर, सर जूमिंग एक मैं समझ रहा हूँ, एक मिनट आइए आप। ये देखिए जो ए वाला क्वेश्चन है ना, एफ वाला, ये मैंने बिल्कुल तो फुल जूमिंग कर रखा है। व्हाई आर वी रिलाइंग ऑन दिस? एक्चुअली वी कैन कनेक्ट दिस विद द प्रोजेक्टर एंड व्हाटएवर आई राइट हियर, व्हाटएवर आई राइट, इट विल गो ऑन द प्रोजेक्टर। यू वोंट बी नीडिंग दिस बोर्ड, यू वोंट बी नीडिंग एनीथिंग, एंड दिस राइट्स लाइक अ पेन। आप लिखिए, आप यू विल, सो इट शुड बी दैट वे ना। और मैं कलर्स चेंज कर सकता हूं, इवन आई कैन bring, मुझे अगर कोई images bring करनी है तो I can bring the images as well. तो बहुत सारी चीज़ें, I can create diagram also. Circle बनाना है, perfect circle बनेगा। I want to create triangle, I want to create square, सब perfect बनेगा। So because क्या कहते हैं, ये मैं पिछले दो महीने से I am getting very irritated क्योंकि quality of the board is also very bad and marker is also very bad. तो हार्डली आपको क्या कहते हैं, 5-6 हज़ार का वो आता है जो कनेक्ट कर लेगा ये, तो यू वोंट बी नीडिंग मार्कर में आप ज़्यादा पैसे खर्च कर देते हैं, बोर्ड में ज़्यादा पैसे खर्च कर देते हैं। तो ये सारी चीज़ें सस्ती है तो क्यों नहीं यूज़ करना चाहिए, है ना, ये तो सब ये है। और ये इनफैक्ट क्या कहते हैं, इसमें एक और फ़ायदा क्या होगा, ये सारे सेव होते रहते हैं। यू कैन एक्चुअली सेंड द PDF टू द स्टूडेंट्स, अगर जो बच्चा बाद में देखना चाहता है बोर्ड पर क्या लिखा हुआ था। मतलब why we are wasting so much energy, वो है सर, है ना। मैं actually क्या कहते, बड़े दिन से ही हो रहा था, अभी actually सोचा कि why not, but लेकिन सरकारी काम है ना। नहीं, but this is cheap, this is very cheap and very friendly. Okay, मैम को आप जरूर मेंशन कर दीजिएगा। हो गया कि एपिसोड कर रहे हो, करो करो करो, ना सी, यहाँ पे तुम्हें जो चॉकलेट्स भेजने हैं, तुम्हारे पास 100 चॉकलेट्स हैं, राइट? जो तुम्हारा ए फ्रेंड है उसको मिनिमम 10 चॉकलेट तो भेजनी है, और जो बी है उसको मिनिमम 20 चॉकलेट्स तो भेजनी है। तो उसके बॉक्स में तुमने 10 और 20 ऑलरेडी डाल दिए हैं, एंड नाउ यू आर डिस्ट्रीब्यूटिंग इट। समझ में आया? 10 और 20 ऑलरेडी डाल दिए हैं उसमें,
सो नाउ यू आर लेफ्ट विद 70 चॉकलेट्स. नाउ 70, अब तुम 10 से ज्यादा भी उसमें डाल सकती हो. यहाँ पे ग्रेटर देन इक्वल टू है, यहाँ पे ग्रेटर देन है, तो यहाँ पे फोकस करना थोड़ा. क्लैरिटी सर सब खत्म हो जाएगा. मतलब मैं बता रहा हूँ ना, वो सिस्टम जो हम लोग क्रिएट कर देंगे, तो आप प्लीज उनको बोलिएगा मैम को, ठीक है? या मैं नेक्स्ट सैटरडे आऊंगा तो आई विल मीट हर. ओके, पहले का क्या आंसर आया? हाँ, एक्सेलेंट आंसर. 103C3 इज द राइट आंसर. ओके, 103C3, राइट? सो यू हैव 100 चॉकलेट्स एंड यू आर सेंडिंग इट टू योर 4 फ्रेंड्स, राइट? नाउ हियर द सिनेरियो इज A plus B plus C plus D is less than equal to 100. मतलब तुमने, तुम्हारे पास 100 chocolates है, you are still thinking to send all या कुछ अपने लिए भी रखो. Plus one नहीं. अरे तुम अपने पास तो कुछ एक से ज्यादा भी रख सकती हो ना. तो E is U. E is, तो अब क्या हो गया? A. Excellent. समझ में आया? ओके, नाउ दिस, तुम्हारे पास बहुत ज्यादा चॉकलेट है, 100 से ज्यादा, मतलब यू हैव इनफिनाइट चॉकलेट्स. डू यू रियली केयर कि कितने तरीके से, कितना सॉल्यूशन होगा इसका? अरे जितना भेजना है ना, तुम तो मालिक आदमी हो, 100 से ज्यादा चॉकलेट है, फैक्ट्री है पूरा. 500 इसे भेज दो, 800 इसे भेज दो, 900 इधर भेज दो, 2000 इसे भेज दो, ठीक है? एबीसी समझ में आया? डी पार्ट. नाउ यहां पे क्या है कि ए इज ग्रेटर इक्वल टू 10 एंड बी इज ग्रेटर इक्वल टू 20. मतलब ये दो तुम्हारे फेवरेट दोस्त हैं और ये सबसे फेवरेट है, तो इसको 20 तो कम से कम भेजना ही है और इसको 10 कम से कम भेजना ही है. तो तुमने एक्चुअली में इसको ए डैश और इसको बी डैश बना के 20 एंड 10 डाल दिया है, और यहां से क्या लिख दिया? 70, राइट? नाउ यू हैव 4 पीपल सेंडिंग टू हिम द 70 73C3, ठीक? ए प्लस बी प्लस सी प्लस डी इज इक्वल टू 100 एंड ए इज ग्रेटर देन 5. व्हाट डज इट मीन? मतलब अब तुमको ए को 5 से ज्यादा चॉकलेट भेजनी है, तो A would be greater equal to 6 and B would be greater equal to whole number ki story hai na, isliye greater equal to pe layenge, kyunki 0 is also one of the solution, right? Ab maine 6 aur 7 kis mein dal di? A mein dal di aur B mein dal di, to isko bana diya A dash B dash, aur kahan kitna kam kar diya? 87. to kya ho jayega answer? 90C3, right? ग्रेटर देन वाला तो समझ में आ रहा था, लेस देन में क्या करें? सोचो.
क्यों? अरे ए को 60 थोड़ी भेजना है, ए को 60 से ज्यादा नहीं भेजना है, ए को 60 तक भेज सकती हो, ए को 0 भी भेज सकती हो। क्यों? लेस देन 60, ग्रेटर थोड़ी है। तो 60 डाल सकते हो तुम ये में, थोड़ी बोलना कि एक साथ दोनों में 60 डालना है। So what about F part? See, instead of thinking of this scenario that A is less than equal to 60, why you don't think that A plus B plus C plus D is equal to 100, where A is greater and equal to 61? This scenario is entirely different from this scenario. This scenario plus this scenario makes the whole scenario. Either A has less than equal to 60 or greater than equal to 61. So total minus this would give me this. Total scenario mujhe pata hai 100 3C3. If no restriction, 100 3C3. And this scenario lets me give A minimum 61. So 61 to maine dal hi diya. 39 बचा, 39 342 103 C3 माइनस C3। समझ में आया? पक्का? शोर अ बिट ऑफ। व्हाट अबाउट जी? A plus B plus C plus D is equal to 100 and A is less than equal to 60 and B is less than equal to 60. So again I'll invert it. I'll take first case as A greater equal to 61. Dusra case lunga B greater equal to 61. Dono ko greater than 61 to ho nahi sakta, to overlapping zone nahi hai. Overlapping zone nahi hai. To total minus A greater equal to 61 minus B greater equal to 61.
क्या होगा आंसर बताओ। टोटल सिनेरियो इज 100 CC3। नाउ ए इज ग्रेटर इक्वल टू 61 वुड बी द सिनेरियो जिसमें क्या होगा 42 C3, और बी ग्रेटर देन इक्वल टू 61 वुड बी अगेन 42 C3। सो द 100 C 103 C3 माइनस ट्वाइस ऑफ 2 C3। अगर गौर से देखो तो ये ए ग्रेटर देन इक्वल टू 60 यूनियन बी 61 यही होगा ना, और ए ग्रेटर देन या दोनों में से कोई एक भी हुआ वो केस हमारा नलीफाई कर देगा ये वाला केस। सो 103 C3 माइनस ए ग्रेटर देन 61 यूनियन बी ग्रेटर देन 61। ए यूनियन बी क्या होता है, ए प्लस बी माइनस ए इंटरसेक्टिंग बी। ए निकल चुका है, बी निकल चुका है, इंटरसेक्टिंग जोन क्या है, जीरो, क्योंकि दोनों को एक साथ 61 दे ही नहीं सकते क्योंकि हमारे पास चॉकलेट 100 से ज्यादा है ही नहीं, राइट? देखो जी और एच में एक ट्रिकी पार्ट है, इसमें ओवरलैपिंग जोन है, इसमें ओवरलैपिंग है, उसमें ओवरलैपिंग जोन नहीं था। टोटल केस वी ऑल नो डी नो 103 C3। आई विल से ए ग्रेटर इक्वल टू 31 यूनियन बी ग्रेटर इक्वल टू 31 विच मेक्स इट ए ग्रेटर देन इक्वल टू 31 प्लस बी ग्रेटर इक्वल टू 31 माइनस ए ग्रेटर इक्वल टू 31 इंटरसेक्टिंग बी ग्रेटर इक्वल टू 31. Intersecting means and, है? 103 C3, A greater than equal to 31 का क्या होगा आंसर? 61 chocolates मैंने A में डाल दिया, तो I left with 69. That becomes 72 plus 72 minus. Now A में भी मैंने 31 डाल दिया, B में भी मैंने 31 डाल दिया. That is 62 has already gone. तो बचा कितना? 38. Now 38 makes it 41C. Okay. Many people, they miss the minus part, this part. Because they don't see that things are getting overlapped. Kyunki G mein things didn't get overlapped. Toh wo galti maaf ho gayi. Yahan pe lekin maaf nahi hogi. No, I am wearing 3 layers, still I am feeling cold. ठीक है, okay. Now let's do the Pascal triangle. Very important, and it's very important as far as your binomial theorem is also concerned. How many of you know what is Pascal triangle? What is Pascal triangle? कोई भी जानता है, सुना है, देखा है? नहीं?
फेंकी फेंकी लेकिन इंक खत्म है इसका भी, देखिए ना। ये मैं रिपीट कैसे हो रहा है नीचे, ये अच्छा लैग लेट चलता है, एक मिनट बाद ये देखिए 4 5 6 7 8 कुछ नहीं है। ये आपने जो देखिए मैंने कितने प्रेशर से लग किया वो और किया ना, और कुछ दिखे बिल्कुल भी नहीं है, लेकिन जो आप डबल डबल कर रहे हैं ये आया है, इससे ज्यादा मैं क्लोज अप करूंगा फिर वो नहीं। एक्चुअली वो ब्लू ब्लैक के कॉम्बिनेशन की वजह से आया है, अगर मैं ब्लैक के ऊपर ब्लैक मारता तो नहीं आता, तो ब्लू ब्लैक के कॉम्बिनेशन से वो ज्यादा गाढ़ा हो गया। अगली बार इसका सलूशन करना पड़ेगा सबने। अरे वो सलूशन यहाँ है, आप लोग 50 साल पीछे जा रहे हैं, दुनिया 50 साल आगे निकल रही है। पहले तो मार्कर्स मतलब उड़ान के सही होते थे, मार्कर्स में भी प्रॉब्लम है, वी आर लाइक गेटिंग वेरी चीप मार्कर्स। एक्चुअली मार्कर का प्रॉब्लम, हमारे पहले मार्कर्स बड़े अच्छे होते थे, पहले बड़े ठंड ठंड में क्लास हुई है, कोई बोर्ड की में मॉइस्चर नहीं होता था, पहली बार ठंड से बोर्ड काम करना बंद कर दिया है। मैं क्या एक एक चीज को दोबारा लिखता रहूं? ये थोड़ा बेटर मार्कर है, ठीक है गाढ़ा हो गया अब, ठीक है दिख रहा है। ओके नो दिस इज कॉल्ड पास्कल, आई एम श्योर इतनी देर से तुम लोग समझ गए होगे हो क्या रहा, क्या हो रहा है, मार्कर चेंज हो रहे हैं है? इसमें क्या हो रहा है? So, how many numbers you see on first? How many here? So, the moment you go to the next row, the number of numbers increase. And how do you generate the numbers? Just by adding the up of 2 and getting the third one in the this shape, right? Hai na? If this triangle is the most beautiful triangle in mathematics, this is where many mathematicians have spent their whole life searching the beauty in it. So it has many beautiful things inside. We'll explore few today and we'll see how is it helpful to us. Okay, idea you understood? Okay, let's see some pattern here. One is one. One plus one equals 1 plus 2 plus 1 equals 1 plus 3 plus 3. So what's the pattern you're observing? First row is 2 to the power 0, second row is 2 to the power 1, second row is 2 to the power 2, third row is 2 to the power 2. And it goes like 2 to the power 0, 2 to the power 1, 2 to the power 2, 2 to the power. Jitne log hain, मतलब जो भी रो होगा उसका उतना पावर, राइट? यू विल नॉट कंसीडर दिस एज फर्स्ट रो, यू विल कंसीडर दिस एज जीरो रो, फर्स्ट रो 2 टू द पावर 1, सेकंड रो 2 टू द पावर 2, राइट? अंडरस्टूड और नॉट अंडरस्टूड? सो व्हाई इट इज कमिंग आउट दिस वे वी विल आल्सो अंडरस्टैंड दैट, डोंट वरी।
What do you say about this hockey stick? One plus two plus three plus four equals. Wherever you draw a drawing, you draw a hockey stick, you will always find the same thing. जहाँ भी तुम बनाओ. Even छोटा सा बनाओ. Right? ये हॉकी स्टिक सारे इधर से शुरू हो रहे हैं. इवन इधर से भी बनाओगे तो काम चल जाएगा. राइट? यू ऑब्जर्विंग दिस? ओके. नाउ अब इसमें बहुत सारी चीजें मैंने दिखाई आपको. हॉकी स्टिक दिखाया विच वॉज वेरी इंपॉर्टेंट, और ये दिखाया 2 के पावर, दैट इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. अगर गौर से देखो एक और चीज तुम देख सकती हो. दिस इज वन. इफ यू हैव टू ऑब्जेक्ट्स, इफ यू हैव वन ऑब्जेक्ट एंड इफ यू वांट टू चूज इट, सो देयर वुड बी टू ऑप्शन, वन चूज जीरो और वन चूज वन. व्हाट इज वन चूज जीरो? वन सी वो क्या होता है? वन सी जीरो वन, एंड वन सी वन इज. So, इसके आगे मैं लिख रहा हूं 1C0 और इसके आगे लिख रहा हूं 1C1. ठीक. 2C0 इसके आगे लिख रहा हूं, इसके आगे लिख रहा हूं 2C1, इसके आगे लिख रहा हूं 2C2. सही है? इसके आगे लिख रहा हूं 3C0, 3C1, 3C2, 3C3, 4C0, 4C1, 4C2, 4C3, 4C 5C0, 5C1, 5C2, 5C3, 5C4, 5C5. 6C0, 6C1, 6C2, 6C3, 6C4, 6C5, 6C6. देखो सब सही है क्या? कोई ऐसा तो नहीं मैंने कुछ ऐसे ही रुको बना रहा हूँ. सब मैच कर रहा है. सो हमने तो कभी कॉम्बिनेशन सोचा ही नहीं था जब पास्कल ट्रायंगल बना रहे थे. हम बच्चों की तरह पास्कल ट्रायंगल बना रहे थे. राइट? एंड देन वी अंडरस्टैंड क्या रहे, ये क्या हो रहा है. राइट? अभी और भी अच्छी चीजें दिखाई देगी, डोंट वरी. ठीक है? सो इंस्टेड ऑफ राइटिंग दिस एज वन, आई कैन राइट जीरो, चूज जीरो ऑल्सो. इट्स ओके, जीरो बंदे हैं, जीरो कोई क्लास में ही नहीं. ये भी एक पॉसिबिलिटी है ना. तो मैं किसको चूज करूँ? तो एक ऑप्शन होगा ना कि किसी को चूज नहीं कर सकता हूँ. क्लास में एक बच्चा है, या तो उठा ले जाऊँ या ना ले जाऊँ. So these are the stories. So first row is 1C0, 1C1. We consider this as first row, right? 2C0, 2C1, 2C2, 3C0, 3C1, 3C2, 4C0, 4C1, 4C2. ठीक? अच्छा. और अब आपको समझ में आ गया होगा why NC0 plus NC1 plus NC2 plus NCN is 2 to the power N. ठीक? Okay. मुझे मिटाने से डर लग रहा है कि दोबारा बोर्ड पे मैं लिख पाऊंगा कि नहीं. ये ठीक है ना? ओके, समझ में आ गया? तो आई एम री राइटिंग द होल स्ट्रक्चर. शुड आई बिट ऑफ? एक और चीज फोकस करो.
ये मैंने कैसे लिख दिया? What you are observing here? One, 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 two, one, one, three, three, one, one, four, six, four, one. ये क्या है? पास्कल ट्रायंगल्स के नंबर अरेंज हो गए, राइट? ओके, एक्स वाई, एक्स स्क्वायर, वन वन वाई स्क्वायर. पहले हाईएस्ट पावर एक्स को दिया, फिर एक घटाया, वाई को एक बढ़ाया, और जब तक ये करता रहा जब तक वाई सबसे बड़ा ना हो जाए. एक्स क्यूब, एक्स स्क्वायर वाई, एक्स वाई स्क्वायर वाई क्यूब, एक्स टू द पावर फोर, एक्स क्यूब वाई, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, एक्स वाई क्यूब वाई फोर. मैं नंबर्स पास्कल ट्रायंगल से उठा रहा हूं और जो एक्सप्रेशन है वेरिएबल है उसका मैं सिंपल एक एक पावर घटा रहा हूँ, एक का एक पावर घटा रहा हूँ, दूसरे का एक पावर बढ़ा रहा हूँ, राइट? सो आप आराम से, नो प्राइस फॉर गेसिंग एक्स प्लस वाई टू द पावर फाइव. व्हाट वुड बी एक्स प्लस वाई टू द पावर फाइव, बताओ. विल स्टार्ट विथ वन एक्स टू द पावर फाइव. आई हैव पर्पसफुली राइटिंग, वी डोंट राइट वन, नो, बट आई एम राइटिंग पर्पसफुली. फाइव y square, the power always has to be 5. We are playing on 5, so power has to be 5 every time. Plus? Chik? Pakka? Now, you know the first rule is x plus y to the power is 1, 1, 1 c naught, 1 c 1. Second row is 2 c naught, 2 c 1, 2 c 2. Third row is 3 c naught, 3 c 1, 3 c 2, 3 c 3. Fourth naught is 4 c naught, 4 c 1. So, har row pe ek number extra hai. Okay. Shut up it off. तो अगर मुझे x प्लस वाई टू द पावर n लिखना हो, सो आई कैन राइट this is the expression of binomial. This is how we interpret the binomial expansion. Now, feed x, you, this is an equation, right? This is an equation. Put x is equal to 1, put y is equal to 1. This will become 2 to the power n is equal to, ye 1 ho chuka hai, 1 into 1 ho chuka hai, to sare variables 1 ban chuke hain. So 2 to the power n is equal to nc naught plus nc1 plus nc2 till ncn. Samajh mein aaya? Okay. Pascal triangle mein aapne ek symmetry dekhi? Left mein jo tha wahi right mein tha. ncr is equal to ncn minus r. Logic samajh mein aaya? ncr is equal to ncn minus r. Now coming to the most important one for which I started this whole story of Pascal triangle, okay, the hockey stick which I was showing you. Shut a bit off.
and it will keep on going that way, right? Right? This is the Pascal triangle. So if I'm drawing a hockey stick, we have already seen this is true, right? 1C0 plus 2C1 plus 3C2 is equal to 4C2. Now what we are observing? The story starts with 0, then 1, then 2, right? And it also starts with 1, 2, 3. यहाँ से अगर तुम शुरू करो, you see, 0, 1, 2, doesn't matter it is 1 or 3 or 5, does it? It will always start with 3C not, मतलब whole story will start with 1. तो ये prefix आप suffix जो है आपका 0 से शुरू हो रहा है और prefix किसी भी number से start हो रहा है लेकिन दोनों increase कर रहे हैं 1 by 1. So what you noticed, must have noticed, that NC naught started with NC naught, then next term was, then next term was, and it went till sick. Okay, what did you notice about the right side? Suffix same hai, but prefix 1 se. So answer would be, right? Understood or not understood? इसे हम hockey stick identity भी कहते हैं और इसे van der Mond level series 1 भी कहते हैं. Okay. Now, इस सीरीज को पहचानने का सबसे स्ट्रॉन्ग तरीका क्या है कि भैया जस्ट फोकस ऑन द, अगर आप सफिक्स और प्रीफिक्स दोनों 1-1 से इंक्रीज कर रहा है, राइट? और सफिक्स जो है इट शुड स्टार्ट विथ 0, मतलब पहली कहानी 1 से होनी चाहिए, इट शुड नॉट बी ब्रोकन 1. ओके, यहां से शुरू होनी चाहिए, राइट? बट एट द सेम टाइम वांट वी एबल टू ड्रॉ द हॉकी स्टिक दिस वे एज वेल, है? देख, ये भी ऐड हो रहा था ना हॉकी स्टिक में, देखो मैंने उल्टा हॉकी स्टिक बनाया था. तो फिर एट द सेम टाइम व्हाट आई नोटिस दैट अगर सफिक्स कांस्टेंट भी है और प्रीफिक्स 1 by 1 बढ़ रहा है और सेम वहीं से बढ़ रहा है जहां से सफिक्स है, तो भी हॉकी स्टिक काम करेगा. सो इफ समथिंग इज स्टार्टिंग समथिंग लाइक लेट्स से NCN प्लस CN plus n plus 2 goes up to n plus r c n is equal to, अब देखो आंसर क्या आया, n एक बढ़ गया, दोनों एक एक चीज एक्स्ट्रा बढ़ गए, 5c3 turned out to be 6c4. So you made it n plus r plus 1 c n plus 1. समझ में आया? तो इन दोनों को पहचानने का सिर्फ एक ही मतलब, ये दोनों सेम ही सीरीज है, तुम इससे भी देख सकती थी, NC नॉट को तुम NCN लिख सकती थी, N plus 1 को NC, इसको ये लिख सकती थी, राइट? इसको ये लिख सकती थी, राइट? N plus RCR को तुम N plus RCN भी लिख सकती थी. स्विच N, वो फॉर्मूला पता है ना, NCR is equal to NCN minus R. तो ये बेसिकली दोनों सेम सीरीज है, बट दोनों को पहचानने का बस एक ही तरीका है कि फोकस ऑन प्रीफिक्स, प्रीफिक्स इन बोथ द केसेस इज इंक्रीजिंग बाय 1. And suffix in one case increasing by 1 and in other case it is constant, right? और दूसरी चीज आपको ध्यान में रखनी है कि it should start with 1, मतलब the whole term should be 1. तो 1 बनाने के लिए या तो suffix आपका 0 होना चाहिए या suffix इसके बराबर होनी चाहिए, तभी तो NC 0 is 1 और NC N is 1, और बीच में तो कोई 1 नहीं होता है, right? Understood or not understood? पक्का समझ में आया? ये दोनों आइडेंटिटी समझ में आई? हॉकी स्टिक आइडेंटिटी समझ में आई? भूलना नहीं है, क्योंकि अगर भूल गए तो क्या करना है, जल्दी से पास्कल ट्रायंगल बना के हॉकी स्टिक पे तुरंत ऑब्जर्व करके यू कैन कम आउट. तो वान डर मोंड लेवल सीरीज 1 या हॉकी स्टिक आइडेंटिटी को पहचानने के लिए सबसे पहले आपको सफिक्स को देखना है. सफिक्स या तो कॉन्स्टेंट होना चाहिए या इट शुड बी इंक्रीजिंग बाय 1.
अगर कांस्टेंट है तो वो प्रेफिक्स के बराबर होना चाहिए और प्रेफिक्स वन बाय वन बढ़ते रहने चाहिए, और अगर जीरो अगर कह कहते हैं इंक्रीज कर रहा है सफिक्स तो एन, तो फिर कह कहते हैं स्टोरी शुड स्टार्ट विथ एन सी जीरो. ठीक है, अंडरस्टूड? ओके. लेट्स डू सम एक्सरसाइज ऑन इट, अंडरस्टैंड मोर क्लियरली by solving these three questions. थर्टी प्लस आर सी थर्टी सिग्मा. सिग्मा का मतलब क्या होता है? समेशन. इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब है जैसे अगर मैं लिखूं सिग्मा आर स्क्वायर, आर गोज फ्रॉम वन से टेन, इसका मतलब क्या है? वन स्क्वायर प्लस टू स्क्वायर अप टू टेन स्क्वायर, राइट? सिमिलरली अगर क्या कहते हैं R कहां से स्टार्ट हो रहा है? जीरो से. सो पहला टर्म क्या होगा? फिर 31 सी 30 कहां तक जाएगा? 50 तक है ना. सो इसको अगर मैं लिखूं तो इट विल बी 30 सी 30 प्लस 31 30 कहां तक जाएगा? 50 सी 30. ओके, व्हाट यू से अबाउट सफिक्स? इट्स कांस्टेंट. प्रीफिक्स फर्स्ट टर्म इज इक्वल्स टू द सफिक्स एंड देन इट इज इंक्रीजिंग बाय 1. सो इट इज अगेन अ हॉकी स्टिक स्टोरी. दिस हॉकी स्टिक इज कमिंग दिस वे बिकॉज इट्स नॉट जीरो. जीरो होता तो ऐसे आता, तो जो ऐसे आता है हॉकी उसका मुंह इधर की तरफ जाता है. तो आई कैन 51 सी लिखने में तो मुझे कोई शर्म नहीं है, और ये इधर की तरफ जा रहा है तो 1 इंक्रीज कर रहा होगा. ठीक है, इतना आसान क्वेश्चन है, देखने से कितना डिफिकल्ट लगता है. ठीक, मिटा दो इसको. नाउ आई एम चेंजिंग दिस क्वेश्चन as R. अब बताओ टर्म क्या होगा? Very good. So 30 C 0 plus 31 C 1 plus 32 C 2 up to. Is it a hockey stick? Yes, the prefix and suffix both are increasing and the suffix starts with zero. And this hockey is this way, coming from left. So again, नीचे जाके ये 51 हो जाएगा. लेकिन at the same time it's going left, तो 20 ही रह जाएगा. So first question and second question was exactly the same question. थर्टी प्लस आर सी ट्वेंटी प्लस आर. नाउ टेल मी टर्म्स क्या बनने वाले हैं, बताओ. थर्टी सी
कहां तक जाएगा? नाउ इज इट अ हॉकी स्टिक? द प्रीफिक्सेस आर इंक्रीजिंग एंड सफिक्स इज ऑल्सो इंक्रीजिंग बट इट्स नॉट स्टार्टिंग विथ It's not starting with 1. It should start with 30C0, no? Agar increase kar raha hai suffix, should start with 30C. To ho nahi raha kuch. Kya karna chahiye? Acha, agar ye kahani 10C0 se shuru hoti, to bhi ye terms aa jate. 10C0, 11C1, 12C2, hai na? 10 ka fark hai na? 11C1, 12C2, 13C3. तो मतलब शुरू के कुछ बंदे गायब हो गए. तो इट्स बेसिकली इट्स स्टिल अ हॉकी स्टिक बट अ ब्रोकन वन. द हैंडल इज ब्रोकन. तो अगर हैंडल ब्रोकन है तो क्या करना चाहिए? जोड़ देना चाहिए. और जो जोड़ा है फिर से उसको सब्ट्रैक्ट कर देना चाहिए. सो देखते क्या होता है. सो आई एम इमेजिनिंग अ ब्रोकन हॉकी एंड आई एम ट्राइंग टू फिक्स इट by writing 10C0 because the story should start with 0. Why did I choose 10 here? Because the difference are constant, that is 10, right? Then I put 11C1 and I said it is going up to 29C19. This is the thing which I added extra. Plus same story. Plus same story minus तो ये बेसिकली कहानी हो गई सेम. तो बेसिकली ये बहुत बड़ा स्टिक बन गया और एक छोटा स्टिक बन गया. नाउ बड़ा स्टिक माइनस, बताओ क्या होगा आंसर? ये एंड कहां पे कर रहा है ये स्टिक? 40. ठीक है. सो ये बड़ा स्टिक कर रहा है 50, तो ये जाएगा 51 पे एंड देन इट इज कमिंग फ्रॉम लेफ्ट, तो लेफ्ट चला जाएगा. तो 51C40. और ये क्या बन जाएगा? 29 है, 30C19 है ना, लेफ्ट जा रहा है ना, सो सेम रह जाएगा. राइट जाएगा तो वन इंक्रीज कर जाएगा. ओके, आई थिंक वी शुड नॉट स्टार्ट एनीथिंग न्यू नाउ. सो व्हाट एवर वी हैव डन वी विल जस्ट रिवाइज इट एंड देन वी विल कॉल, देन वी विल से बाय बाय टू ईच अदर. So let's revise everything. So we started the story of permutation combination with the story of shuffling and selection. Then we developed the story of NCR. We developed the story of NCR ke sare identities like NCR is equal to NCN minus R is equal, NCR is equal to NCN minus R. NCR into R is N into N minus 1 CR minus 1. That is selection of a cricket team and our captain. Then the other one was NCR plus NCR plus 1 is N plus 1 CR plus 1. Jack is in team or Jack is not in team. From there we developed the story of techniques. The first technique which we handled was selection technique. In selection technique, we had three bags. One bag was of distinct materials. The second bag was of similar elements. And third bag was of a mixed elements, right? You have some elements as similar and some are distinct. We understood how to handle them. When it was all distinct, it was simply NCR. When it was all same, it was simply 1. And when it was mixed bag, we created cases. We created cases and we developed, okay, what happens when all are distinct? What happens when 2 are distinct, 3 are alike? So we created cases. And then in cases, what we do? We add. And in stages, we multiply. After understanding the selection technique, we went to the shuffling technique. In shuffling technique, what we did, we again created those three bags, same bag.
then we were shuffling n thing n distinct things. We said it needs n factorial ways, and when we were shuffling all the similar things, it was 1. And when we had a mixed bag, we first considered all as distinct, and then we said n factorial, and then we counted how many guys are same. So we thought it is p, q, r items are same, so we said n factorial upon p factorial, q factorial, r factorial, right? From selection technique to shuffling technique, and then from shuffling technique we went to pigeonhole technique. In that we understood that whenever a relationship holds something like between shareable and unshareable, means letter and letter box, guest and hotel rooms. So for that, what we understood, the answer is always going to be shareable to the power unshareable, because the person who is unshareable, that the object which is unshareable, has the power of choice. So that person sits on the power, right? After understanding that, we went to circular permutation. In circular permutation, we also again created 3 bags. What was the problem we were facing in circular permutation? The problem was symmetry. For breaking that symmetry, what we did? We broke the symmetry by pinpointing someone, right? So, jab agar sare distinct hain, to you can pinpoint anyone and say n minus 1 factorial. When all are same, you say 1. And when you have a mixed bag, then you look for one unique person who can break the symmetry. If that is not the case, then you are actually in a very strong position ki tum kuch nahi kar sakti ho, because you haven't learned further. Okay, so we'll be studying in Pascal triangle if time allows. Pascal numbers, not Pascal number is different than Pascal triangle, okay? Okay, from there we went further. Where did we go after circular permutation? We went to when the number of selection is not specified, right? So in that case, when all the things are distinct, we said 2 to the power n. When all things were same, we called n plus 1. And in mixed bag, we simply use the product principle of product, right? After that, we did few questions which were very exhaustive and very interesting, and in which we were using all the concepts which we have already learned, right? After that, we went further, and what we did? Okay, right. So we understood then we have a identical chocolates and you have distinct boxes. So how are you going to distribute them? So you thought like a baby that, okay, fine, I need to distribute it with my hands. And when I'm distributing it with my hands, I'm putting my hand as my boundary. So you will be needing flags. So basically, when you have to distribute 10 chocolates among 3 people, you need 2 flags, right? So 2 flags would be sufficient to distribute it to the 3 people. So aapne kya kiya? 10 plus 2, 12 factorial upon 10 factorial, 2 factorial. That was the concept of shuffling. From that concept, we also developed the whole number solution concept, right? And then in whole number solution concept, we also explored equality, inequality, right? In that, and then we understood ki how to handle these type of questions, right? Even when greater than is written, how to make that greater than equal to. And when less than written, how to make it less than equal to, right? After that, what we did? Pascal triangle. In Pascal triangle, we were able to see hockeystick identity. We were able to see why NC0 plus NC1 is adding up. We also derived x plus y to the power n, right? So in the next class, we'll be handling derangement and all. Okay. Any question? No. Okay. Bye-bye.